सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारे दो, ये जो ऊपर देख रहा है अभी, ये मेल है, दाने चुग रहे हैं। और ये साइड वाली जो इस साइड में, ये फीमेल है हमारी। अभी देख सकते हो आप कैसे खाना खा रहे हैं। ये चने और चने की दाल इनको इकट्ठे भिगा के दी गई है, वो खा रहे हैं। और इसमें थोड़ा सा पानी, और वहाँ पे भी ये सेम ही चीज़ है। यही काफ़ी अच्छे से खा लेते हैं, और थोड़े टमाटर मिर्ची ये सब देते रहना चाहिए। देख सकते हैं आप कितने अच्छे से खा रहे हैं। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज़ लाइक कर देना भाई, और सब्सक्राइब कर दो।